नमस्कार, आप देख रहे हैं राष्ट्रभाषा समाचार बराक वार्ता। मैं हूं संजीव सिंह। नजर डालते हैं आज के प्रमुख सुर्खियों पर। असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्व शर्मा जुटे बराक घाटी के सफर में। एक दिवसीय सफर में चिकित्सा महाविद्यालय व असम विश्वविद्यालय का किया दौरा। धौलाई विधानसभा केंद्र के धौलाकाल क्षेत्र में एक बार फिर मिजो आग्रासन के चलते इलाके के लोग हैं आतंकित। पुलिस प्रशासन व सीआरपीएफ के जवान जुटे क्षेत्र में। सीमांत सुरक्षा वाहिनी के कार्यकर्ताओं ने करीमगंज जिले से 26,000 याबा टेबलेट किया जब्त। बराक घाटी के विभिन्न क्षेत्र में चल रही है नशे के अवैध व्यापार। अलीपुर द्वार लामडिंग इंटरसिटी रेल से जीआरपीएफ के जवानों ने 2 बेहोश लोगों को किया बरामद। नशे खिलाकर लूटमार किए जाने की लगाई जा रही आरोप। सीजर के शंकर मठ व मिशन क्षेत्र में विश्व शांति की कामना में आयोजित हुआ महायज्ञ कार्यक्रम। भाग लिया बड़े पैमाने पर भक्त प्राण लोगों। नजर डालते हैं आज के विस्तारित समाचारों पर। लंबे अरसे के इंतजार के बाद शिक्षा चिकित्सा महाविद्यालय में कैथ लैब का अनुष्ठानिक तौर पर उद्घाटन किया असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्व शर्मा ने। बराक घाटी के दौरे के दौरान उन्होंने शिक्षा चिकित्सा महाविद्यालय में पहुंचकर स्थायी रूप से कार्डियोलॉजिस्ट तथा इस क्षेत्र में चिकित्सा संबंधित कैथ लैब का अनुष्ठानिक तौर पर उद्घाटन किया। शिक्षा चिकित्सा महाविद्यालय में कैथ लैब के उद्घाटन होने पर लोगों में राहत की माहौल बनी हुई है। सूत्र के आधार पर इस दिन मुख्यमंत्री हिमंत बिस्व शर्मा ने आम जनता को संबोधित करते हुए अपने वक्तव्य भी रखे। असम विश्वविद्यालय के प्रतिष्ठा दिवस के अवसर पर 25 करोड़ रुपए आर्थिक अनुदान का घोषणा किया मुख्यमंत्री हिमंत बिस्व शर्मा ने। गौरतलब है कि असम विश्वविद्यालय के प्रतिष्ठा दिवस के अवसर पर दौरे के दौरान उन्होंने इस दिन इस बात का घोषणा किया और इलाके के वरिष्ठ बुद्धिजीवी, प्रवीण शिक्षाविद व गुणीजनों की मौजूदगी में प्रतिष्ठा दिवस विभिन्न कार्यक्रम के जरिए पालन किया गया। সনাতন লোকৰ বাবে বিদ্যাৰ বাহিৰত আন একো থাকিব নোৱাৰে। মই আগতে কৈছো যে বিদ্যাৰ মূল উদ্দেশ্যটো কি। আমাৰ বাবে বিদ্যাৰ মূল উদ্দেশ্যটো হ'ল যে উই শুড এটেইন দ্য ইটাৰনেল পিচ। আমি মোক্ষ পাব লাগে, কিন্তু সেই মোক্ষ লাভ কৰাৰ পন্থা বৈৰাগ্যৰ সন্যাস নহয়, কৰ্ম, জ্ঞান আৰু ভক্তিৰ যোগেদিহে মুখ্য লাভ কৰাৰ বিধান প্ৰাচীন পৰম্পৰাই উল্লেখ কৰিছে। সেই অনুসৰি প্ৰতিগৰাকী মানুহৰ পুৰুষাৰ্থক 4 ভাগ কৰা হৈছে: ধৰ্ম, অৰ্থ, কাম, মোক্ষ। ধৰ্ম, অৰ্থ, কাম এই 3 বৰ্গৰ সাধনা আমি কৰাৰ পিছতো আমাৰ যিটো পৰম পুৰুষাৰ্থ সেইটো হৈছে মুখ্য। আৰু সেইকাৰণে আমাৰ হিন্দু সভ্যতাত বা সনাতন সভ্যতাত শিক্ষাৰ লগত যিটো আমাৰ সম্পৰ্ক, সেই সম্পৰ্কটো দিছ ইজ এ অৰ্গেনিক ৰিলেশ্যন। দিছ ইজ নট বিকজ ডেট উই ৱান্ট চাম লাইভলিহুড। আমি কিবা এটা চাকৰি পাব লাগে, আমি ক'ৰবাত ব্যৱসায় কৰিব লাগে, গতিকে এই কামটো যদি নিশিকোঁ তেতিয়াহ'লে আমি কাম কৰিব নোৱাৰিম, আমি তাত ব্যৱসায় কৰিব নোৱাৰিম, গতিকে কামটো আমি শিকিব লাগিব। উই আৰ নট দেট। কাৰো আন পশ্চিমীয়া দেশৰ কাৰণে সেইটো হ'ব পাৰে। চ' আমাৰ সভ্যতা সংস্কৃতিত দ্য ৰিলেশ্যনশ্বিপ উইথ এডুকেশ্যন ইজ অৰ্গেনিক। আৰু এই কথাটো যেতিয়া অনুভৱ কৰিম যে আমাৰ দেশত যোন মানুহ জন্মিব, আমাৰ সভ্যতা সংস্কৃতিত যোন মানুহৰ সৃষ্টি হ'ব, তাৰ মূল ধাৰণাটো হৈছে, মূল কামটো হৈছে জ্ঞান আৰু প্ৰজ্ঞাৰ সাধনা। আমাৰ বাবে বিশ্ববিদ্যালয় কিবা এটা আমি ইয়াত ডিগ্ৰী ল'ম, ক'ৰবাত চাকৰি খুজিম, সেইটোৱে নহয়। ফৰ আছ এডুকেশ্যন ইজ এ মাচ লাৰ্জাৰ থিংছ। আমি যদি ইয়াত কোনোবাই ফিজিক্স শিকিব আহিছোঁ, কোনোবাই কেমেষ্ট্ৰি শিকিব আহিছোঁ, আমি অকল ফিজিক্স আৰু কেমেষ্ট্ৰি নিশিকোঁ, উই ট্ৰাই টু লাৰ্ণ মাচ ম'ৰ। আমি আমাৰ জীৱনৰ বিষয়ে জানিব খোজোঁ,
আমার সামাজিক দায়বদ্ধতার বিষয়ে আমি জানিব খুঁজো, পূর্ণ মানুষ হওয়ার বিষয়ে আমি জানিব খুঁজো, এন্ড উই ওয়ান্ট টু নো হোয়াট ইজ দ্য জার্নি এহেড। কারোবার কারণে জার্নি এহেড যে মই এটা চাকরি পাম, বাট ফর এ হিন্দু, ফর এ ইন্ডিয়ান ইন এ লার্জার সেন্স, আজি যদি 5000 বছর আগত হিন্দু আছে তিনি। একবার ফির সে কাছাড় জেলে কে ধলাই বিধানসভা কেন্দ্র কে ধলাখাল ক্ষেত্র মে কুছ অজ্ঞাত পরিচয় মিজো দুষ্কৃতিকারী দ্বারা হথিয়ার লেকর ঘুসকর পুরো ইলাকে মে আতঙ্ক কা মাহল খড়া করনে কা আরোপ লগ রহা হ্যায়। আসাম মিজোরাম সীমান্তে ফের উত্তেজনা। আসামের জমিতে মিজো পুলিশের প্রবেশ। স্থানীয় লোকদের ভয় হুমকি মিজো পুলিশের। আতঙ্কে ধলাখাল এলাকার স্থানীয় জনগণ। স্থানীয়দের দাবি অতিসত্ব সমাধান হোক আসাম মিজোরামের সীমান্ত সমস্যা। সূত্র অনুসার ধলাখাল ক্ষেত্র মে দিন কুছ অনজানে যুবকों की यातायात बढ़ जाने पर इलाके के लोग तनाव में जी रहे हैं। अत्याधुनिक हथियार से लैस कुछ दुष्कृतिकारी इस क्षेत्र में घूम रहे हैं। जब इन्हें देखा गया तो आवासीय क्षेत्र के लोगों ने उन्हें खदेड़ा। तत्पश्चात पुलिस प्रशासन घटनास्थल पर पहुंची और पुलिस प्रशासन ने भी दोनों व्यक्तियों को हथियार समेत मिजोरम क्षेत्र में ले जाकर वहां पर उन्हें छोड़ दिए। जबकि तत्पश्चात कुछ ही क्षणों बाद इस क्षेत्र में सशस्त्र IRP वाहिनी, जो कि मिजोरम सरकार के पुलिस प्रशासन की ओर से माना जाता है, वहां पर मौजूद हुए और अपना दबाव दर्शाने लगे। अपने इकनो स्थानीय मनुष्य? हम स्थानीय मनुष्य। अच्छा, ইখানো আজকে সকালে কি হইছিল ঘটনাটা? ইখানো 35 বছর থেকে আছে, তখনও আমরা আবার পরে থেকেও তারা মিজোরাম লোকে আমরা গন্ডগোল, মানে তারা চায় আমরা এটা জুড়ে দখল করত বা জুড়ে তারা টেস্ট নিত। কিছু টেস্ট তো উপরে থাকি না, আমরা নিচে থেকে নিতে পারে না, তবে আমরা সবসময় তারা লোক এটা যেটা কি মানে গন্ডগোল মানে তারা করে, আমরাও তারা লোকে প্রোটেস্ট দিয়ে থাকি আর কি। তো এইভাবে তারা চায় যে জোর গুজব করে আমরা এখানে জমিটা তারা বানাই নিত, ওটাও তারা চায়। তার মেইন উদ্দেশ্য হলো তারা জমি খুঁড়ে লিতে, আমরা আসাম জমিটা তারা খাড়িয়ে নিতে ওটো। একবার ফিরছে ধলাই বিধানসভা কেন্দ্র কে ধলাখাল ক্ষেত্র মে এসি বাদাত কো লেকর ইলাকে কে লোগো মে আতঙ্কি মাহল বনা হুয়া হ্যায়। ধলাই থানে কে ভারপ্রাপ্ত আধিকারী নে ঘটনাস্থল পর পৌঁছ কর পুলিশ প্রশাসন ও সেনা বাহিনী কে জওয়ানো কি মদদ সে ইলাকে কা জায়জা লিয়া, লেকিন তৎপশ্চাৎ সরকারি তোর পে কোই অহম কদম না উঠা জানে পর হালাত পর নাজুকতা মাহল অভি ভি বনা হুয়া হ্যায়। ইলাকে কে লোক তনাব মে জি রহে হ্যায় অর তো लगातार मिजो आग्रासन के चलते धोलाई लालापुर तथा धोलाखाल सहित आसपास के क्षेत्र के लोग हर रोज परेशानी के कगार पर अपनी जिंदगी व्यतीत कर रहे हैं और सरकार केवल तमाशा ही बन बैठी है। वर्तमान जो जगह अपने आचेन এটা আসামের না মিজোরামের? এটা তো অরিজিনাল আসামের জায়গা হইলে আমরা তো মিজোরাম রে দিয়া খাই, কারণ তারা সব সময় আমরা কাছে নিয়ে আমরা ডরাইয়া উঠি তারা। তো আপনি এখান থেকে ট্যাক্স দেন? ট্যাক্স দিই। কতটা মানে দেন? আমরা এটা তো নিরিখ নাই, কোন বছর 25 মন দেই, কোন বছর 30 মন দেই, 20 মন দেই ওলা। এই বছর কয় মন দিছেন? এই বছর আবার দিছি না। কতখান তা দেওয়ার কথা? তো নিশ্চয় হইলো তো 20 মন দেওয়া লাগবে। তার কতটা জায়গা আপনি ক্ষেত করেন? কেন কেন জায়গা কি তো হইবো 8-10 কে রইবো আপনি ক্ষেত করেন? তবু মালিক হইলো বাইরেন টেট, তার নাম হইলো হীরা। আজকে তারা তো হইলা কো MRP আইছেন 5 জন আইয়া অন্য বইয়া তারা সাব খাইয়া গেছেন পারসন করলে আমরা তো কইছেন তুমি তাই তো পাবলিক, তুমি তাই না পাবলিক, আমরাও পাবলিক, যে তোমার তান আমার আমরার ব্যবহার করিয়ে কোনো লাভ নাই। এই কারণ বিয়া হয় সরকারে তার ব্যবহার করুক, তার ব্যবস্থা করুক, কিন্তু আমরা বাইয়ালের ব্যবহার করে লাভ নাই। তুমি তাই না যে মানুষ, আমরাও মানুষ, আমরা তো সব বাই। তো এখানে যারা MRP আইছিল তারা আপনারা লাগুন তা কইছেন? জি না, ও সময় আমি আসতাম না। बराकाटी के करीमगंज जिले में सीमांत सुरक्षा वाहिनी के जवानों ने लगभग 26,000 ईयाबा टेबलेट जब्त किया है और इस संदर्भ में व्यक्ति को गिरफ्तार भी किया है। BSF जवान रा पकड़ाव करलो एक ड्रग्स व्यवसायी के। उद्धार 26,000 ईयाबा टेबलेट। জব্দকৃত ইয়াবা ট্যাবলেটের বাজার মূল্য প্রায় 1,30,00,000 টাকা হবে বলে জানা গেছে। আটক 18 বছর বয়সী মারফুজা আহমদ নামের এক যুবক। সূত্রের অনুসার
चोरगोला से कालीगंज लाए जाने के दौरान करीमगंज जिले के कालीगंज बाजार क्षेत्र में पीरियड चौक बाजार रोड इलाके में AS04M0551 नंबर के एक हुंडई ईयन वाहन से 26,000 यवा टेबलेट के साथ 18 साल के मारफूजा अहमद नाम के युवक को गिरफ्तार किया गया। 7 नंबर बटालियन सीमांत सुरक्षा वाहिनी के जवानों ने सामान समेत इस आरोपी को गिरफ्तार किया। पकड़े गए यवा टेबलेट के बाजार मूल्य 1,30,00,000 रुपए बताया जा रहा है, जबकि पुलिस मामले की छानबीन में जुटी हुई है। समाचारों में लेते हैं छोटा सा विराम। फर्निशिंग पॉइंट शिलंगपट्टी रोड शिलचर। फर्नीचारे जगते उत्तर पूर्वांचलर एकमात्र निर्भरजोग्य प्रतिष्ठान फर्निशिंग पॉइंट। अत्यंत कम खर्चे और सुलभ मूल्य मजबूत टिकसई फर्नीचार किनते होले आज ही पदार्पण करुन फर्निशिंग पॉइंट शिलंगपट्टी शिलचर। एखाने आपनारा पाच्छेन बेडरूम सेट, सोफा सेट, प्रीमियम चेयर, फ्रीडम चेस्टर, स्मार्ट फर्नीचार एवं रकमारी प्लास्टिकेर आइटेम। एछाड़ाओ नीलकमल, कार्लन, कस्मो एवं विभिन्न कम्पानीर उन्नतमानेर आसबाब एवं फर्नीचार। उल्लेखयोग्य होलसेल शोरूम होच्छे राधा माधव रोड बिलपार इंद्रप्रस्थ होटेलेर पाशे एवं रिटेल पॉइंट होच्छे श्यामाप्रसाद रोड शिलंगपट्टी शिलचर। दूरभाष 03-842-261-660 एवं 943-507-2166। ताई उन्नत मानेर फर्नीचार किनते होले आज ही पदार्पण करुन फर्निशिंग पॉइंट शिलंगपट्टी रोड शोरूम राधा माधव रोड बिलपार शिलचर। आंधी हो या तूफान, छोटा घर या मकान, ये दीवारें सब झेलता है, मजबूती से सालों चलता है। बराक वैली की नई पहचान, मजबूती का दूसरा नाम, वैली सीमेंट, वैली स्ट्रॉन्ग, वेरी स्ट्रॉन्ग। सुबह की पहली किरण निकलते ही हम चल पड़े असम की उस शान की ओर जिसे हम चाय पत्ती कहते हैं। असम के नामचीन चाय में से एक जिसे सभी दिल से पसंद करते हैं। आड़े टेढ़े रास्ते, वो पंछियों की चहचहक और खूबसूरत वादियों से होकर आखिरकार हम पहुंचे असम विश्वविद्यालय में। वहां से करीब 5 किलोमीटर की दूरी तय करके हम पहुंचे रोस्कानी टी स्टेट। वहां पहुंचते ही एक अलग ही नजारा, एक अलग। हमने पूरा चाय का बगान देखा। हम पूरा दिन बगानों में घूमते रहे। कका गिरना, पानी की बूंद गिरते ही मिट्टी की वो खुशबू, आह। मैंने फट से गर्मा गर्म चाय बनाई। और उसे पिलाया। दिया हो सर्दी, बस एक कप रोज कैंडी टी। हेल्दी भी, टेस्टी भी। समाचारों के अगले चरण में अलीपुर द्वार लामडिंग इंटरसिटी रेलवे परिसेवा में 2 बेहोश के हालात में व्यक्तियों को बरामद किया गया।
जीआरपी पुलिस ने छानबीन के दौरान दो बेहोश बुजुर्ग परिवार सदस्यों को ट्रेन से बरामद किया। सूत्र के अनुसार कुछ नशीले सामान खिलाकर उन्हें बेहोश कर दिया गया, तत्पश्चात उनके सारे सामान लूट कर अनजाने दुष्कृति फरार हो गए। बहरहाल पुलिस मामले की छानबीन में तो जुटी हुई है, लेकिन रामदीन क्षेत्र में इस वारदात को लेकर लोगों में शोक की स्थिति बनी हुई है। आज तो लमडिंग अलीपुर इंडस्ट्री ट्रेन नंबर 15769 है। हम ड्यूटी करने समय ड्यूरिंग अराइवल ऑफ द सेट ट्रेन कोई पैसेंजर ने हमको बताया है, आरपीओ को इन्फॉर्मेशन दिया, ये कोई सेंसलेस पैसेंजर देखा है उसको बगल में, उसको वही कोच में हम जाके ऑफिसर और स्टाफ जाके अटेंड किया, मिला दो तो पैसेंजर मिला, एक तो जेंट्स एक तो लेडीज मिला है। वो लोग सेंसलेस क्वेश्चन में मिला, वो लोग को हम इंफॉर्मेशन दिया रेलवे लंबी रेलवे हॉस्पिटल को इन्फॉर्मेशन दिया, वो लोग का मेडिकल टीम आया जाके वो लोग अभी आरपीएफ और जीआरपी लंबी रेलवे स्टेशन का वो लोग एसिस करके हम लोग एसिस करके अभी लंबी रेलवे हॉस्पिटल में अभी वो लोग एम्बुलेंस में गया है। लोग दो है, एक लेडीज एक जेंट्स, अभी बैग टेन बैग दो सौ तीन सौ तीन सौ टोटल बैग हम मिला है उसका, वो लोग के साथ हम गए अभी कहाँ से कहाँ तक आया कहाँ से, अभी तो इन्फॉर्मेशन अभी कुछ नहीं मिला है, बाद में कंसर्स होने के बाद हम पता चलेगा, अभी तक ये चीज नहीं किया गया है। सिलचर के सुनाई रूट क्षेत्र में स्थित शंकर मठ व मिशन क्षेत्र में हर साल के तरह इस साल भी विश्व शांति व गीता यज्ञ कार्यक्रम आयोजित किया गया। कार्यक्रम में सनातन धर्म सभा कार्यक्रम का भी आयोजन किया गया, जिसमें बड़े पैमाने पर प्रवचन सुनने के लिए लोगों की मौजूदगी देखने को मिली। कोविड प्रोटोकॉल को मानते हुए शंकर मठ मिशन संस्थान के कार्यकर्ताओं ने कार्यक्रम आयोजित किया। कार्यक्रम में महाप्रसाद वितरण भजन कीर्तन तथा कई और क्षेत्र में धार्मिक कार्यक्रम आयोजित किए गए। कार्यक्रम को लेकर आयोजक संस्थान के कार्यकर्ता तथा मठ के प्रमुख प्रवक्ता ने पत्रकारों के साथ बातचीत के दौरान विस्तृत खुलासा किए। कार्यक्रम में बड़े पैमाने पर भक्त प्राण लोगों की मौजूदगी देखने को मिली। जगदश्री ज्योतिष नंदगी महाराज एकश तेरतम जन्मवार्षिकी अनुष्ठान आप उद्यापन करते चले सप्तम वार्षिकी हम उद्यापन कर बच्चर ये कर কি অনুষ্ঠান আয়োজন করেছেন আপনি? আমাদের বিশ্ব শান্তি গীতা যজ্ঞ আমরা 16 তারিখ থেকে অনুষ্ঠানটা শুরু করেছি, 16 তারিখ থেকে 19 তারিখ অবধি আমরা সন্ধ্যা সময় প্রবচন দেখেছি, আর 20 তারিখ হচ্ছে কি আমাদের অধিবাস পেয়েছে, আর আজকে মানে গীতা যজ্ঞ বিশ্ব শান্তি গীতা যজ্ঞ বিশ্ব মঙ্গলার্থে আমরা কোভিড প্রোটোকল মেনে সমস্ত কাজ আমরা করছি। खोज क्रीड़ा व सांस्कृतिक संगठन के कार्यकर्ताओं को दुख से आयोजित ग्रामीण वॉलीबॉल प्रतियोगिता में अजित कुमार सोम मंजू सोम स्मृति प्राइज मानी प्रतियोगिता में कुल 11 दल ने भाग लिया था। दोपहर 2 बजे से यह प्रतियोगिता शुरू हुआ, रात 8 बजे यह प्रतियोगिता का समापन किया गया। सूत्र के अनुसार प्रमुख अतिथि के रूप में इस दिन के कार्यक्रम में अभिजीत सोम, सूरजीत सोम, लालमिया लश्कर, कल्याण चक्रवर्ती, देवू दत्त, क्लब के साधारण संपादक सदर लश्कर, कोषाध्यक्ष कमाल लश्कर, नीलमजन भौमिक, एजीएस व दूसरे कई कार्यकर्तागण मौजूद थे। फाइनल खेल के दौरान सिकुना ने विजय हासिल किया और अजित कुमार स्मृति पुरस्कार से नगद 2000 रुपये नगद व अभिजीत सोम, सजल लश्कर व कल्याण चक्रवर्ती के मौजूदगी में राणार साहब काजीडहट दल को पुरस्कार प्रदान किया गया। कार्यक्रम को लेकर लोगों में उत्साह की माहौल देखने को मिली। ग्रामीण क्षेत्र में वॉलीबॉल क्रीड़ा के विकास में खोज क्रीड़ा संस्थान द्वारा ऐसे कार्यक्रम आयोजित किए जाने पर लोगों में काफी हद तक खुशी की माहौल है, खिलाड़ियों में भी काफी उमंग की लहर इस दिन देखने को मिला। কুচ ক্রীড়া সাংস্কৃতিক সংস্থা আয়োজিত গ্রামীণ ভলিবল প্রতিযোগিতায় আমাদেরকে সহযোগিতা করেন সুনাই ফুটবল একাডেমি। সর্বপ্রথম সুনাই ফুটবল একাডেমিকে আমরা ধন্যবাদ জানাই। অজিত কুমার সোম ও মঞ্জুশ্রী সোমের নামে গ্রামীণ ফুটবল প্রতিযোগিতা যে আমরা করতে পেরেছি সেই জন্য আমরা গর্বিত। এইখানের মধ্যে যে 11টি দল অংশগ্রহণ করেছিল প্রত্যেকটা দলই খুব ভালো দল, এবং আমরা আগামীতেই চেষ্টা করব গ্রামের মধ্যে অন্য কিছু করা যায় কি না। এবং আমাদেরকে বদরুদ্দিন মজুমদার এবং তার সঙ্গীরা ফুটবল একাডেমির এবং ভলিবল প্রেমীরা যেভাবে এখানে আমাদেরকে সহযোগিতার হাত বাড়িয়ে দিয়েছেন সেই জন্য আমরা সমস্ত সব কিছু সবসময় আমরা ওনাদের কথা মনে রাখতে হবে। আজ একটা ফাইনাল ম্যাচ হয়েছে, এই ফাইনাল ম্যাচটা খুব ভালো ম্যাচ দেখে আমাদের
আমরা খুব ভালো লেগেছে, ভালো লেগেছে। এই জন্য আমি সর্বপ্রথম আজকে দর্শকদেরকে আমি অভিনন্দন জানাই। দর্শকরা না থাকলে এই খেলাটা জমজমাট হতো না। এবং সর্বশেষে আমি সুনাইবাসীকে ধন্যবাদ জানাই যে এই খেলাটা যে উপভোগ করার জন্য। সমাচারকে অন্তমে বরাক বার্তা কি সুরখিয়া একবার ফির असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिश्व शर्मा जुटे बराक घाटी के सफर में। एक दिवसीय सफर में चिकित्सा महाविद्यालय व असम विश्वविद्यालय का किया दौरा। धौलाई विधानसभा केंद्र के धौलाकाल क्षेत्र में एक बार फिर मिजू आग्रासन के चलते इलाके के लोग हैं आतंकित। पुलिस प्रशासन व सीआरपीएफ के जवान जुटे क्षेत्र में। सीमांत सुरक्षा वाहिनी के कार्यकर्ताओं ने करीमगंज जिले से 26,000 याबा टेबलेट किया जब्त। बराक घाटी के विभिन्न क्षेत्र में चल रही है नशे के अवैध व्यापार। अलीपुर द्वार लामडिंग इंटर सिटी रेल से जीआरपीएफ के जवानों ने 2 बेहोश लोगों को किया बरामद। नशे खिलाकर लूटमार किए जाने की लगाई जा रही आरोप। सीजर के शंकर मठ व मिशन क्षेत्र में विश्व शांति की कामना में आयोजित हुआ महायज्ञ कार्यक्रम। भाग लिया बड़े पैमाने पर भक्त प्राण लोगों। अब तक की बराक वार्ता में बस इतना ही। नमस्कार।